डॉक्टर ए मिश्रा के होम्योपैथिक चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत और अभिनंदन है। मैं आप लोगों को एक होम्योपैथिक दवा के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम है एसिड फास्फोरिकम। इसका रेस्पिरेटरी सिस्टम पर प्रधान क्रिया होती है। इसका रोगी सर्दी बिल्कुल सहन नहीं कर सकता। हवा लगते ही उसको सर्दी लग जाती है। एक सर्दी जब तक ठीक होती है तब तक फिर दूसरी पैदा हो जाती है। सर्दी से, नई पुरानी सर्दी से हरदम परेशान रहता है। सुबह शाम खांसी का बढ़ना, सुबह को बलगम का ज़्यादा निकलना, बलगम का स्वाद नमकीन लगता है और पीले रंग का होता है। इसकी खांसी सरल होती है, जैसे मालूम पड़ता है कि पाकस्थली से आ रही है। मरीज खांसते खांसते परेशान हो जाता है। गले में सुसुरी देकर खांसी आती है। बलगम आसानी से नहीं निकलता है। ब्रांको निमोनिया में यह विशेष फायदा करती है, लाभ करती है। अगर किसी भी मरीज को, किसी भी भाई बंद को जो उपरोक्त लक्षण में बताया हूँ, सर्दी जुकाम खांसी का, अगर ऐसी समस्या हो, एसिड फास्ट 30 3 से 4 बूंद तक सुबह दोपहर शाम कुछ दिनों तक सेवन करने पर उसको उपरोक्त संबंधी परेशानी दूर हो जाएगी, मरीज स्वस्थ हो जाएगा। अगर मेरी राय, मेरी परामर्श अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। अगली वीडियो तक के लिए मेरा सादर नमस्कार।